वेलकम टू माय चैनल। आज जो है हम स्पिन मोटर लगाएंगे। इसके फायर की 120 मॉडल स्पिन मोटर लगाएंगे। ये इसकी स्पिन मोटर है। ये स्पिन मोटर तो सबसे पहले आने से पहले ये बास्केट निकालना पड़ता है। बास्केट निकालना, ये 2 स्क्रू होते हैं यहाँ पे। ये रिमूव करना पड़ेगा। रिमूव करेंगे जब भी जो है ना ये प्लेट ढीले होने टूट जाएंगे। बैक कवर, ये इसकी बैक कवर है। जो है ये इसके कपलर होते हैं। बास्केट के स्क्रू लगे हुए हैं। तभी ये वायर निकलेगा, ऐसे नहीं निकलेगा। तो हम इसको 8 की डी के जरिए इसको रिमूव करते हैं। आसानी निकल जाएगा आपके पास। जब भी मोटर चेंज करते हो सील आदमी चेंज करता है, क्योंकि कभी कभार सील लीक होने की वजह से भी जो है ना मोटर हमारा गिर जाता है। इसके लिए हम चेंज करना पड़ता है।
ये न्यू मोटर जो है ना सॉफ्टवेयर में इंस्टॉल कर दिए। फिर इसके बाद इसके कपड़े बैठाएंगे, फिर इसके बाद मोटर जो है ना इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर। इसका कपड़ा बैठा दिया, मोटर इंस्टॉल करते हैं। आप चाहे इसको ड्राइवर से भी टाइट कर दे सकते हैं। मैंने 8 दिया, उससे भी आप टाइट कर सकते हैं आसानी।
इसको टेपिंग करेंगे, टेपिंग करने के बाद इसको बैक कवर लगाना, दोबारा बैक कवर लगा देंगे।